गुड आफ्टरनून एवरी वन, गुड आफ्टरनून ऑल द स्टूडेंट्स. वेलकम टू दिस ठाणे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन वर्चुअल क्लासरूम. टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस कुमार भारती यूनिट 4.3, दैट इज वर्ल्ड हेरिटेज. अ वर्ल्ड हेरिटेज साइट इज अ साइट डिटरमाइंड बाय द यूनाइटेड नेशंस एजुकेशनल साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन यूनेस्को. Means world heritage sites are those sites. Actually, many of us like to go on tourism. So these world heritage sites are actually the tourist attractions also. So what exactly means by a world heritage site, that is narrated in this first section of your lesson. A world heritage site is actually a site which is determined by United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में यूनेस्को ऐसे भी बोला जाता है. टू हैव सिग्निफिकेंट कल्चरल और नेचुरल इंपॉर्टेंस टू ह्यूमैनिटी. अभी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स कौन से होते हैं, व्हाट कैन बी कॉल्ड एज अ वर्ल्ड हेरिटेज. सो द साइट्स दोज हैव सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट मीन्स दोज आर हैविंग द इम्पॉर्टेंट कल्चरल नेचुरल इंपॉर्टेंस टू ह्यूमैनिटी. एज सच द साइट्स आर प्रोटेक्टेड एंड मेंटेन्ड बाय द इंटरनेशनल वर्ल्ड हेरिटेज program which is administered by the UNESCO World Heritage. So ये जो भी World Heritage Sites है, ये World Heritage Sites actually administered किए जाते हैं, उनकी पूरी तरीके से देखभाल की जाती है, केयर की जाती है UNESCO के द्वारा. So that's why they are called as a World Heritage and they are not the property of a single nation. Actually the World Heritage Sites are the thing which was passed by our ancestors and it belongs to the all humanity. So that's why they are called as a world heritage. So world heritage sites can also be a combination of both, means they can be cultural also and they can be the natural also. So they can be both, means the cultural and natural areas. For example, Mount Huangshan in China is a site with a significance to human culture because it played a role in historical Chinese art and literature. The mountain is also significant because of its physical landscape characteristics. So this is a mountainous region, this is a mountain site, and this is even considered as a world heritage. And it has a combination of both, means it is a cultural heritage also and it is a natural heritage also, because that is a natural significant area because of its physical landscape. So in the next topic we can see exactly what is the condition which is actually significant cause for world heritage sites. So how world heritage sites are designated as world heritage sites, so exactly we are going to see its history in the next topic. So see, history of world heritage sites. Although the idea of protecting cultural and natural heritage sites around the world began in the early 20th century, so actually this thing was considered at the time of early 20th century. 20th century में कुछ तो भी conditions ऐसे बने जिससे कि लोगों को ये समझ में आया, UNESCO को ये समझ में आया कि जितने भी world heritage places है उनको हमें संभालना चाहिए, उनको maintain करने की जरूरत है, because वो हमारे ancestor, हमारे पूर्वजों की धरोहर मानी जाती. Ancestors means हमारे पूर्वज, और पूर्वजों से प्राप्त ये एक धरोहर मानी जाती है. So that is the main thing why these world heritage sites are actually important. World heritage sites मतलब दूसरा कोई भी नहीं है. World heritage sites मतलब ऐसे दुनिया के जाने माने tourist places जो कि पूरे humanity के लिए, पूरे मानव जाति के लिए हमारे पूर्वजों से मिली हुई धरोहर है, जिसका cultural importance है, जिसका natural importance है. ऐसी जो sites है उनको हम बोलते हैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट. जिसमें क्या आता है, जिसमें फॉरेस्ट, लेक, माउंटेन्स, बिल्डिंग्स, सिटीज, इन सभी का हम लोग इन सभी को इंक्लूड कर सकते हैं. सो दैट इज कॉल्ड द वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स. इवन अगर आपने आपकी हिस्ट्री में भी पढ़ा है, इन यूअर 10th स्टैंडर्ड हिस्ट्री ऑल्सो यू हैव लर्न दैट अवर CST स्टेशन बिल्डिंग, छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस, इट्स स्टेशन बिल्डिंग इट सेल्फ इज अ वर्ल्ड हेरिटेज साइट. सो नाउ यू कैन अंडरस्टैंड that it is a thing that we got from our ancestor. It is a thing which is remarkable for its architectural pattern. CST station jo hai wo apne architectural pattern ke liye bhi bahut
अलग और एक धरोहर के रूप में जाना जाता है. सो हम लोग हिस्ट्री में देखते हैं कि एग्जैक्टली व्हाट हैपेंड, कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की एग्जैक्ट हिस्ट्री क्या है. सो लेट्स सी. ऑल्दो द आइडिया ऑफ प्रोटेक्टिंग कल्चरल एंड नेचुरल हेरिटेज साइट्स अराउंड द वर्ल्ड इट इज बिगन इन 20th सेंचुरी. सो व्हाट हैपेंड, सो इन 1954 इजिप्ट स्टार्टेड प्लान्स टू बिल्ड. So Egypt has started the plan to build. So, next slide, please, sir. To build, started plans to build the Aswan High Dam to collect and control water from the Nile River. The initial plan for the dam's construction would have flooded the valley containing the Abu Simbel temples and scores of ancient Egyptian artifacts. To protect the temples and artifacts, UNESCO launched an international campaign. So, to protect the ancient temple, Abu Simbel temples, which were going under the dam water reservoir ke under Abu Simbel karke jo temple hai, that is the heritage site, that is a heritage place in Egypt where the Aswan High Dam was going to be constructed. And because of that, such type of ancestral things shouldn't be demolished. So, डैम के अंडर ये अबू सिंबल टेम्पल से और जो कुछ भी इजिप्शियन आर्टिफैक्ट से वो नष्ट होने वाले थे, दे आर गोइंग टू बी डिस्ट्रक्टेड, और उनको बचाना ये सबसे पहला अर्ज था वो समय का. एंड यूनेस्को हैज अंडरटेकन दिस टास्क टू प्रोटेक्ट द टेम्पल्स एंड आर्टिफैक्ट्स. यूनेस्को लॉन्च्ड एन इंटरनेशनल कैंपेन. यूनेस्को ने एक इंटरनेशनल कैंपेन लॉन्च किया कि वो डैम जब बनाया जा रहा था तब ये जो अबू सिंबल टेम्पल से वो नष्ट नहीं होने चाहिए करके. And what happened? See, they have launched the international campaign in 1959 that called for the dismantling and movement of the temples to higher ground. The project cost an estimated cost of $80 million. So, 40 million of which came from 50 different countries because of the project success. UNESCO and the International Council on Monuments and Sites initiated a draft convention to create an international organization responsible for protecting cultural heritage. So, there was a fund raised to secure, to protect this heritage. So, because of the project's success, UNESCO thought, UNESCO taken the further action. The project was successful to secure the Abu Simbel temples and the other Egyptian artifacts. That project was successful. But after that, there are many other heritage places, those are now on the verge of destruction. Totally demolished होने की condition पर दुनिया के ऐसे कई सारे heritage places हैं, ऐसे कई सारे cultural heritage हैं, जो अभी नष्ट होने के कगार पे, पूरी तरह से खत्म होने के कगार पर है. और इसी बात को, इसी जरूरत को UNESCO ने समझा और उन्होंने ये जाना कि किस तरीके से हमें world heritage places को हमारे आने वाले जनरेशन तक पास ऑन करने के लिए हमें उनको बचाना चाहिए. सो हाउ इट इज नेसेसरी टू सिक्योर, टू प्रोटेक्ट एंड टू मेंटेन दीज नेचुरल, दिस वर्ल्ड हेरिटेज प्लेसेस, दिस कल्चरल हेरिटेज प्लेसेस फॉर आवर फ्यूचर जनरेशन. सो दैट इंपॉर्टेंस दे केम टू नो. एंड फर्दर what UNESCO has done, that is mentioned. Now see, because of the project success, UNESCO and the International Council of Monuments and sites initiated a draft convention to create an international organization responsible for protecting cultural heritage. So they have drafted a convention, means they have prepared an agreement. Unhone ek agreement banaya ताकि जिसमें ये बात को mention किया गया था कि ऐसी कोई तो भी organization चाहिए जो world heritage places को maintain कर सके, उनको नष्ट होने से बचाया सके. और ये ख्याल वो समय उन्होंने जो था वो व्हाइट हाउस कॉन्फ्रेंस के मीटिंग में उन्होंने पेश किया. दे हैव प्रेजेंटेड दिस इशू बिफोर द व्हाइट हाउस कॉन्फ्रेंस आफ्टर शॉर्टली दिस इंसिडेंट इन 1965 इन द यूनाइटेड स्टेट्स, कॉल्ड फॉर अ वर्ल्ड हेरिटेज ट्रस्ट. तो वर्ल्ड हेरिटेज ट्रस्ट नाम की एक जो सेपरेट डिपार्टमेंट यूनेस्को का वो होना चाहिए. दिस इज द सेपरेट डिपार्टमेंट इन यूनेस्को, वर्ल्ड हेरिटेज ट्रस्ट उसका नाम है. सो टू प्रोटेक्ट द हिस्टोरिकल कल्चरल साइट्स बट टू ऑल्सो प्रोटेक्ट द वर्ल्ड्स सिग्निफिकेंट नेचुरल एंड सीनिक साइट्स. तो ये सिर्फ बिल्डिंग्स
या जो कुछ भी एंसेस्टर्स से जुड़े हुए जो कुछ भी मॉन्यूमेंट्स है उनको ही प्रिजर्व या मेंटेन नहीं करता है, बट एट द सेम दिस वर्ल्ड हेरिटेज ट्रस्ट इज टेकिंग केयर ऑफ द इन्वायरमेंट रिलेटेड इश्यूज ऑल्सो. द इन्वायरमेंट रिलेटेड इश्यूज दोज आर सिग्निफिकेंट एंड द प्लेसेस दोज आर सिग्निफिकेंट नेचुरल एंड सीनिक साइट. सो फाइनली इन 1968 द इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर डेवलप सिमिलर गोल्स एंड प्रेजेंटेड देम एट द यूनाइटेड नेशंस कॉन्फ्रेंस ऑन ह्यूमन इन्वायरमेंट इन स्टॉकहोम. सो स्टॉकहोम स्वीडन इन 1972 देयर वॉज अ कॉन्फ्रेंस विच इज बेसिकली फोकस्ड ऑन द इन्वायरमेंट रिलेटेड इश्यूज. एंड इन दैट कॉन्फ्रेंस दे हैव रेज्ड दिस टॉपिक, दे हैव हाईलाइटेड दिस टॉपिक दैट इट इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट टू प्रिजर्व द सीनिक ब्यूटिफुल साइट्स ऑन द अर्थ. दुनिया भर में जितने भी नेचुरल ब्यूटी जहाँ जहाँ पर है ऐसे जो साइट्स है उनको भी वर्ल्ड हेरिटेज का जो नामांकन है, वर्ल्ड हेरिटेज का जो एक्चुअल स्टैंडर्ड है वो मिलना चाहिए, ये बात को सामने रखा गया. सो एंड फाइनली द प्रोटेक्शन ऑफ वर्ल्ड कल्चरल एंड नेचुरल हेरिटेज वॉज अडॉप्टेड बाई यूनेस्को जनरल कॉन्फ्रेंस ऑन नवंबर 16, 1972. सो एज यू आर ऑल्सो वॉचिंग द स्लाइड्स दैट दिस पैराग्राफ इज फुल ऑफ ईयर्स एंड डेट्स. समटाइम्स यू सी when you are reading with this try to understand the date wise sequence also, because sometimes in the concept map or chart filling activity it is asked in board exam also. Ki board exam mein pucha jata hai ki ye date mein particular kaun si committee establish hui and what is the reason behind the establishment of that particular committee or that particular trust. So try to understand and follow the chronological order. So certain types of questions are very much likely to be in your board activity sheet. So the World Heritage Committee, today the World Heritage Committee is the main group responsible for establishing which sites will be listed as a UNESCO World Heritage Site. So अभी जो World Heritage Committee है ये committee डिसाइड करती है, ये कमेटी का काम है कि कौन से जो हेरिटेज प्लेसेस है या हेरिटेज साइट्स है जिनको यूनेस्को ने ये स्टैंडर्ड देना चाहिए एज अ वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स करके. तो द कमेटी मीट्स वंस अ ईयर एंड कंसिस्ट ऑफ रिप्रेजेंटेटिव फ्रॉम 21 स्टेट पार्टीज. सो ये जो कमेटी है इसकी एक एनुअल मीटिंग होती है साल में एक बार, जो कि जिसमें रिप्रेजेंटेटिव्स रहते 21 स्टेट पार्टीज के, 21 अलग अलग जो स्टेट्स है वहां से आए हुए जो मेंबर्स रहते हैं वो मेंबर्स इस कमिटी के एक्चुअल सदस्य रहते हैं, इसके एक्चुअल रिप्रेजेंटेटिव्स रहते हैं. सो दे आर कॉल्ड अ स्टेट पार्टीज दैट आर इलेक्टेड जनरल असेंबली. सो यूनेस्को के जनरल असेंबली द्वारा उनको इलेक्ट किया जाता है. द स्टेट पार्टीज आर देन रिस्पॉन्सिबल फॉर आइडेंटिफाइंग एंड नॉमिनेटिंग न्यू साइट्स within their territory to be considered for inclusion on the World Heritage List. So, ये जो World Heritage actually sites है वो अलग अलग दुनिया भर के territories से उनको include किया जाता है World Heritage के list में. So, first of all, primarily they are forming a list, they are forming an inventory. So, in the next topic, becoming a World Heritage site, what exactly the process can be, it is discussed in the next topic. So there are 5 steps in becoming a World Heritage Site, the first of which is for a country or state party to take an inventory of its significant cultural and the significant cultural and natural sites. So ek list banaya jata hai और उसके द्वारा ही वो पेश किया जाता है. सो एज आई हैव सेड यू देयर इज अ ईयर वाइज एस्टैब्लिशमेंट ऑफ द डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन बिफोर यू ऑन द स्क्रीन ऑल्सो, ऑन द स्लाइड ऑल्सो यू कैन सी लाइक दैट यू ऑल्सो नीड टू प्रिपेयर द चार्ट. सो व्हाइल गोइंग थ्रू दिस लेसन आप भी इस तरीके से चार्ट बनाइए कि हर ईयर वाइज कौन कौन से कॉन्फ्रेंसेस, कौन कौन से ट्रस्ट जो है उनको एस्टैब्लिश किया गया एंड व्हाट इज देयर रोल, उनका रोल क्या था, किस तरीके से हर ऑर्गेनाइजेशन का रोल रहा है. सो आई हैव प्रेजेंटेड दिस चार्ट बिफोर यू. आफ्टर दैट वी विल सी द नेक्स्ट स्टेप. स्लाइड प्लीज. सो नेक्स्ट
सो देयर आर द इन्वेंट्री ऑफ इट्स सिग्निफिकेंट कल्चरल एंड नेचुरल साइट्स. तो कई सारे सिग्निफिकेंट कल्चरल और नेचुरल साइट्स की पहले लिस्ट बनाई जाती है. ये लिस्ट जो बनाई जाती है इट इज मेड बाय द स्टेट पार्टी. स्टेट पार्टी करके जो अभी हमने देखा कि 21 जो रिप्रेजेंटेटिव्स है इनकी स्टेट पार्टी रहती है. सो वही रिप्रेजेंटेटिव्स दे आर फॉर्मिंग दिस इन्वेंट्री ऑफ द वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स. सो दिस इज कॉल्ड द टेंटेटिव लिस्ट. ये एक टेम्पररी लिस्ट रहता है, एक टेंटेटिव लिस्ट रहता है, इट इज नॉट अ फाइनल लिस्ट. ये उसके ऊपर अभी और आगे के स्टेप्स रहते हैं. सो दिस इज कॉल्ड द टेंटेटिव लिस्ट एंड इट इज इम्पॉर्टेंट बिकॉज नॉमिनेशन टू द वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट. सो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के लिए उनको एज अ नॉमिनेशन करके कंसिडर किया जाता है. सो द नॉमिनेटेड साइट वॉज फर्स्ट इंक्लूडेड ऑन द टेंटेटिव लिस्ट. नेक्स्ट कंट्रीज आर देन एबल टू सिलेक्ट sites from their tentative list to be included on a nomination files. The third step is a review of the nomination. So nomination ek bar list mein ghoshit karne ke baad unko review kiya jata hai, practically visit kiya jata hai. Kyunki ye jo list banaya jata hai usme kai sare duniya bhar ke alag alag deshon ke sites ke naam ka wo list rehta hai, but practically inki jo visiting members ki team hai wo har site ko visit karti hai. They are having the reviews. They are going through the various reports and actual site visits. So, uske baad hi, a review of the nomination file by the advisory bodies consisting of the International Council on Union, who then makes recommendations to the World Heritage Committee. और बाद में ये वर्ल्ड हेरिटेज कमिटी को अपने रिकमेंडेशंस एंड रिव्यूज बताते हैं. किसी साइट को विजिट करने के बाद वो साइट एक्चुअली वर्ल्ड हेरिटेज करके उसको डिजिग्नेट करना चाहिए या नहीं, इसके बारे में ये अपने ओपिनियंस जो है वो वर्ल्ड हेरिटेज कमिटी को बताते, उसका रिव्यू रिकमेंडेशंस बताते एंड डिसाइड विच साइट्स विल बी एडेड टू द वर्ल्ड हेरिटेज साइट लिस्ट. द फाइनल स्टेप, अब इसका फाइनल स्टेप क्या है, द फाइनल स्टेप इन बिकमिंग अ वर्ल्ड हेरिटेज साइट इज डिटरमाइनिंग वेदर और नॉट अ नॉमिनेटेड साइट मीट्स दीज क्राइटेरिया. तो जो कुछ भी नॉमिनेटेड साइट है ये सच में वर्ल्ड हेरिटेज साइट के क्राइटेरिया में फिट होता भी है या नहीं, इसको फिर से एक बार ये लोग जांच पड़ताल करते. दे वंस अगेन आर इन्वेस्टिगेटिंग द सेम थिंग दैट वेदर दिस वर्ल्ड पर्टिकुलर साइट इज अ फिट इन देयर क्राइटेरिया, देयर डिफरेंट क्राइटेरिया. सो वंस अ साइट गोज थ्रू दिस प्रोसेस एंड इज चोजन इट रिमेन्स द प्रॉपर्टी ऑफ द कंट्री ऑन हुज टेरिटरी इट सिट्स. सो कौन से कंट्री के टेरिटरी में है वो कंट्री की एक वर्ल्ड हेरिटेज प्रॉपर्टी बन जाती है. सो बट इट ऑल्सो बिकम्स कंसिडर्ड विद इन द इंटरनेशनल कम्युनिटी. तो वो सिर्फ वो देश के लिए ही एंसेस्ट्रल धरोहर नहीं है, वो सिर्फ उसी देश के ही उसका ख्याल रखता नहीं है, बट साथ ही साथ वो यूनेस्को और पूरे ह्यूमैनिटी के लिए भी वो एक धरोहर जानी जाती है. पूरे ह्यूमैनिटी के लिए वो हेरिटेज प्लेस मानी जाती है. So it sits, but it also becomes considered within the international community. So it has a great importance in international community. The World Heritage Site, it doesn't have the importance in their own nation, in its own territory, but it has the importance. It is having the vital place in the international community also. This is a very important thing to understand. सो टाइप्स ऑफ वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स. अभी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के टाइप्स क्या है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला एंड इवन आई हैव डिफरेंशिएटेड हियर ऑल्सो, दैट इज अ वर्ल्ड हेरिटेज एंड कल्चरल हेरिटेज. इस तरीके से जो है वो वर्ल्ड हेरिटेज के अलग अलग टाइप्स है. उसमें नेचुरल हेरिटेज साइट्स, नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स, ये भी उसमें से ही एक जाना जाने वाला टाइप है. अभी उसको डिटेल में हम लोग अपने नेक्स्ट सेगमेंट में पढ़ते हैं. सी in the next segment, the types of World Heritage Sites. As of 2009, there are 890 World Heritage Sites that are located in 148 countries. So, 689 of these sites are cultural and include places like the Sydney Opera House in Australia and the Historic Center of Vienna in Austria. So, टोटल 2009 के सर्वे के हिसाब से यहाँ पर हम लोगों को ये इंफॉर्मेशन दी है कि दैट देयर आर 890 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स, दोज आर लोकेटेड इन 148 कंट्रीज.
तो वर्ल्ड मैप में जो 148 कंट्रीज है उसमें से 890 ऐसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स को डिजिग्नेट किया है यूनेस्को, राइट? सो उसमें से 890 में से 689 जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है, दीज साइट्स आर कल्चरल एंड इंक्लूड प्लेसेस. वो जो साइट्स है वो कल्चरल साइट्स है जिसमें प्लेसेस है. फॉर एग्जाम्पल उन्होंने यहाँ पे दिया है, दे हैव गिवन फॉर एग्जाम्पल दैट इज सिडनी ओपेरा हाउस इन ऑस्ट्रेलिया. सो सिडनी ओपेरा हाउस, इट इज अ फेमस प्लेस, अ टूरिस्ट अट्रैक्शन ऑल्सो इन ऑस्ट्रेलिया. इट इज अ वेरी मच वेल नोन इन द इंटरनेशनल कम्युनिटी. सो दैट्स वाई इट इज अ वर्ल्ड हेरिटेज प्लेस बिकॉज ऑफ इट्स आर्किटेक्चरल सिग्निफिकेंस ऑल्सो. सो एंड एज वेल द हिस्टोरिकल सेंटर ऑफ वियना इन ऑस्ट्रिया. ऑस्ट्रिया जो है इट इज इन यूरोप. तो यूरोप में जो ऑस्ट्रेलिया वियना है वो भी एक हिस्टोरिकल सेंटर करके जाना जाता है. देन 176 आर नेचुरल एंड फीचर सच नेशनल पार्क्स, जो नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज है जिसमें नेचुरल नेशनल पार्क्स आते हैं. जैसे यूएस का येलोस्टोन एंड ग्रैंड कैनियन नेशनल पार्क से, यूएस का जो येलोस्टोन नेशनल पार्क है ये दुनिया में सबसे बड़ा नेशनल पार्क करके जाना जाता है. सो दैट इज ऑल्सो इट्स स्पेशल फीचर एंड दैट्स वाई इट इज टूरिस्ट अट्रैक्शन ऑल्सो एज वेल इट इज द वर्ल्ड हेरिटेज प्लेस टू. सो लाइक दैट दे हैव गिवन सर्टन एग्जाम्पल्स अबाउट द कल्चरल हेरिटेज प्लेसेस एंड नेचुरल हेरिटेज प्लेसेस. ये आपको ध्यान में रखना है कि ये पॉइंट में हमने जो दो टाइप्स ऑफ हेरिटेज साइट्स डिस्कस किए, जिसमें से पहला वाला था कल्चरल हेरिटेज प्लेसेस एंड द सेकेंड वन इज नेचुरल हेरिटेज प्लेसेस. इवन देयर इज द कंसिडर द मिक्स मीन्स नेचुरल एंड कल्चरल, ये दोनों भी फीचर्स जिसमें है ऐसे भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है कि जो कि नेचुरल इंपॉर्टेंस की वजह से भी काफी फेमस है, इंटरनेशनल कम्युनिटी में जाने जाते हैं, एज वेल वो अपने कल्चरल जो फीचर्स है उसके वजह से भी जाने जाते हैं. सो उसमें से ही एक है कल्चर दैट इज फेरूज. माकू पिकू इज वन ऑफ दीज. इटाली हैज द हाइएस्ट नंबर ऑफ वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स विथ 44. इंडिया हैज 36. 28 जिसमें से कल्चरल है एंड 7 जो है वो नेचुरल है एंड 1 इज मिक्स्ड. वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स, द वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स कमिटी हैज डिवाइडेड द वर्ल्ड्स कंट्रीज इनटू 5 ज्योग्राफिक जोन्स व्हिच इंक्लूड अफ्रीका, अरब स्टेट्स, एशिया पैसिफिक इंक्लूडिंग ऑस्ट्रेलिया एंड ओशियानिया एंड यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका एंड लैटिन अमेरिका एंड द कैरिबियन. सो सबसे ज्यादा जो हिस्टोरिकल साइट्स है दुनिया में जिनको यूनेस्को ने डेजिग्नेट किया है वो इटली में है, दो दैट इज द नंबर ऑफ 44 एंड इंडिया हैज 36. 36 में से भी 28 आर कल्चरल, 7 आर द नेचुरल वर्ल्ड साइट्स और जिसमें से एक जो है वो मिक्स्ड है, मतलब जिसमें दोनों भी फीचर्स है. अभी वर्ल्ड हेरिटेज कमिटी ने दुनिया भर के जितने भी एरियाज है उनको 5 ज्योग्राफिकल एरियाज में डिवाइड किया है. सो देयर कैन बी द क्वेश्चन ऑल्सो कि कौन कौन से 5 ज्योग्राफिकल एरियाज है, विच आर दोज ज्योग्राफिकल एरियाज. सो दैट ऑल्सो कैन बी द क्वेश्चन, जिसमें से फर्स्ट आपका है दैट इज अफ्रीका, सेकेंड है अरब स्टेट्स, थर्ड इज एशिया पैसिफिक इंक्लूडिंग ऑस्ट्रेलिया. एशिया पैसिफिक में आपका ऑस्ट्रेलिया एंड ओशियानिया, ये दोनों भी रीजन्स आते हैं. देन फोर्थ वन इज यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका. यूरोप और नॉर्थ अमेरिका दोनों को एक साथ लिया है फोर्थ ज्योग्राफिकल सेगमेंट में. फिफ्थ में है आपका लैटिन अमेरिका एंड द कैरिबियन. सो इस तरीके से वी हैव डन विद दिस. सो नेक्स्ट वी विल सी द वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स इन डेंजर. So, like many natural and historical cultural sites around the world, many world heritage sites are in danger of being destroyed or lost due to war. So, because of human activities, because of the passing time, there are certain world historical sites, world heritage places, those are on the verge of total destruction. So, like many natural, historical, cultural sites, they are around to lose its existence. And about the same, this topic is dealing. We will see. See, like earthquake, poking, natural disasters, uncontrolled urbanization, heavy tourist traffic, and environmental factors like air pollution and acid rain.
World heritage sites that are in danger are inscribed on a separate list of world heritage sites in danger. So, जो world heritage places जो कि अभी totally destroy होने की कगार पर है, इनके लिए world heritage site की एक separate list बनाई जाती है. Those are in danger, जो कि danger zone में, खत्म होने के zone में. So, the World Heritage Committee to allocate resources from the World Heritage Fund to that site. So, they are even spending the more fund also. So, ये जो World Heritage Sites है, इनके लिए एक अलग से fund spend किया जाता है, ताकि इनको अच्छे से maintain करके हमारे आने वाले जो भी future generation है, उनके लिए इसको अच्छे से मेंटेन किया जाए, बचाया जाए. सो दैट इज द मेन थिंग. सो इन एडिशन डिफरेंट प्लान्स आर पुट इनटू प्लेस टू प्रोटेक्ट एंड और रिस्टोर द साइट. ये साइट को और ज्यादा अच्छे से प्रोटेक्ट करने के लिए अलग अलग लेवल पे वर्कआउट किया जा रहा है, अलग अलग से प्लान बनाए जा रहे हैं जिसको एग्जीक्यूट किया जा रहा है. सो लाइक दैट इफ हाउएवर अ साइट लूजेज द कैरेक्टरिस्टिक्स विच अलाउड फॉर इट टू बी ओरिजिनली इंक्लूडेड ऑन द वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट. So, the World Heritage Committee can choose to delete the site from the list. So, if however, the site loses the characteristic which allowed for it to be originally included in the World Heritage List. So, sometimes UNESCO includes new places in their list of World Heritage Site. At the same, if any place loses its characteristic features which is responsible to be in that list of World Heritage, if they are losing that reason, then this World Heritage Committee can delete such a sites from their list of World Heritage also. इसका मतलब यही है कि UNESCO के list में जिस feature की वजह से कोई भी site उनके World Heritage site के list में आया है, अगर उसका वो feature lose हो जाता है, वो अपना ही feature को गवा देता है, तो ये जो UNESCO है और वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी है, ये इस तरीके से वर्ल्ड हेरिटेज साइट को डिलीट भी कर सकता है अपने लिस्ट में से. सो दैट इज ऑल्सो द इम्पॉर्टेंट थिंग टू अंडरस्टैंड. टू लर्न मोर अबाउट वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स, यू कैन विजिट द वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर्स वेबसाइट एट whc.unesco.org. सो दिस इज द वेरी इंटरेस्टिंग लेसन दैट वी आर गेटिंग मच मोर इंफॉर्मेशन अबाउट वर्ल्ड हेरिटेज साइट. सो यू हैव लर्नड the World Heritage Sites in your history lessons also, but the more interesting information you can get in this 4.3 unit of World Heritage. I hope you can understand, understood it. Try to understand, go through the lessons and prepare well. All the best for your all future endeavors. All the best students. Thank you.